तो हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपना बजीज बर्ड सेटअप दिखाने जा रहा हूँ। तो ये देखिए गाइस, ये हमारे बजीज बर्ड है जो कि इसका कुछ पिंजरा यहाँ पे एरिया का कुछ हम लोगों ने ऐसे पिंजरा बनाया है और अंदर अभी 3 ही बजीज बर्ड है, देख सकते हैं आप। बाकी के बजीज बर्ड जो है दो, हमने इन्हें इधर रखा है ताकि इनके पैर लग जाए। हम लोगों ने इनका नाम भी रखा है गाइस। ये जो पीली वाली है ना गाइस, इसका नाम है लिली, और ये जो ब्लू वाली है ना गाइस, इसका नाम है लक्की। तो लिली, लक्की। और गाइस ये बजीज बर्ड जो है ना गाइस बहुत प्यारे आते हैं गाइस, पर इन्हें टेम करना उतना भी आसान नहीं होता है। इन्हें टेम करने के वास्ते ना गाइस, इन्हें आपको ना बचपन से हैंड फीड के अंदर देना पड़ता है। जब ये 30 बोला गाइस, 20 से 30 दिन के अंदर है ना, जब गाइस आप इन्हें हैंड फीड में लीजिए और इन्हें टेम कीजिए। बाद में आप इन्हें टेम करेंगे तो ये जैसे आपसे टेम हो जाएंगे, पर ये कभी कभार अपना संतुलन भी खो देते। अभी तो मेरे पास एक भी फ़िलहाल के अंदर अभी मेरे पास कोई टेम बर्ड नहीं है, वरना मैं आपको दिखाता था। पर अगर आप चाहेंगे तो आपके वास्ते हम एक टेम बजीज बर्ड को भी ले सकते। देखिएगा इस कैसा उड़े। तो आज की इस वीडियो में गाइस सिर्फ इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।